दोस्तों तोते यानी कि पैरट इंसानों की तरह कैसे बोल पाते हैं, इसके बारे में गजब की नॉलेज शेयर करने वाला हूं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जल्दी से कर दीजिए। दरअसल गाइस, वैज्ञानिकों के मुताबिक बोलने की क्षमता रखने वाले पक्षियों के दिमाग में वोकल लर्निंग को नियंत्रित करने वाला एक केंद्र होता है जिसे कोर कहते हैं। लेकिन गाइस, तोते के दिमाग में इस कोर के अलावा एक सेल भी पाई जाती है जो बोलना सीखने में मदद करती है। वैज्ञानिकों का कहना है कि तोतों की कुछ प्रजातियों में यह सेल सामान्य से कुछ बड़ी पाई जाती है, जिसके चलते वे ज्यादा अच्छे तरीके से इंसानों की आवाज नकल कर पाते हैं, कुछ इस तरह। तो दोस्तों, नॉलेज कैसे लगी कमेंट में जरूर बताना। थैंक यू वेरी मच।